ओ नो! ओ नो! ये क्या है? ये किसका पूंछ है? ओ नो! ये तो सांप है। ओ नो! ये देखो, और एक जानवर मेरे बेबी को घेर रखा है। ओ नो! सांप क्या कर रही है? बेबी को मिल्क पी रहा है। ओ नो! ये क्या है? और एक बेबी। ओ नो! मगरमच्छ बेबी का मिल्क पी रहा है। और दो खतरनाक जानवर भी है। ओ नो! मेरे दो छोटे छोटे बेबी को क्या हो गया? ओ नो! अब क्या करे? चलो किसी से हेल्प लेते हैं। ओह, ये क्या है? ओह, ये तो बेबी का घर है। वाह, बहुत बढ़िया। बेबी का मम्मी कहाँ पर है? ओह, ये क्या है? ये तो मोबाइल है। ओह, ये क्या है? मम्मी, मम्मी यहाँ पर क्या कर रही है? ओह नो! ये क्या है? छोटी छोटी बेबी की मम्मी को भी जंगली जानवर ने पकड़ रखा है। ओह नो! ओह, ये क्या है? ये तो मोबाइल है। चलो मोबाइल से किसी से फोन करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। चलो फोन करेंगे। ओह, चलो। वाह, बहुत बढ़िया। ओह, ये क्या है? ये तो ट्रक है। ओह, ये क्या? ट्रक भरकर सुपरमैन आ गया। ओहो, अब आएगा असली मजा। चलो, बहुत बढ़िया। चलो सबसे पहले बेबी की मम्मी की मदद करते हैं। ओ चलो, वाह, बहुत बढ़िया। सुपरमैन पहले तुम चलो। मारो, मारो। वाह, तुम बहुत ही ताकतवर हो। वाह, नाइस सुपरमैन। वाह, चलो अब थॉर को ले जाते हैं। देखो बच्चों, थॉर का हथौड़ा चमक रहा है। वाह, बहुत बढ़िया। वाह, नाइस। थॉर ने तो बहुत अच्छा काम किया। वाह, तुम बहुत ताकतवर हो थॉर। हो नो! ओ, ये क्या है? बेबी अभी भी फंसा हुआ है इन जानवरों को पास। चलो किसी हेल्प लेते हैं। चलो, चलो थॉर तुम चलो। वाह, जानवरों ने मिलकर बेबी का सब मिल खा लिया। मारो थॉर, और मारो, और मारो थॉर। ओ देखो, ये देखो, मारो और मारो। मगरमच्छ को पहले मारो, पहले मारो और मारो, और एक डायनासोर को मारो। वाह, बहुत बढ़िया। तुम बहुत अच्छा काम किया थॉर। तुम तो बहुत ताकतवर हो। वाह, नाइस बेबी। तुम अब चलो, चलो तुम्हारा घर के पास। वाह, ये देखो, चलो तुम भी चलो। ओहो, नाइस। तुम लोग यहाँ पर रहो। वाह, बहुत बढ़िया। ओ, इन जानवरों को तो जंगल में छोड़ना पड़ेगा। जल्दी से छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो ये लोग बहुत खतरनाक है। ओ बेबी, तुम यहीं पे रहो। ओ वाह, एवेंजर तुमने तो बहुत बढ़िया काम किया। हो, यहाँ पर भी जानवर है। चलो सबको सब लोडिंग करेंगे। ओ वाह! ओ, ये क्या है? ये तो एक ट्रैक्टर ट्रॉली है। चलो ट्रॉली में इन जानवरों को पहले लोडिंग करेंगे। चलो सांप को पहले लोडिंग करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। वाह, ये क्या है? चलो जल्दी से लोडिंग करते हैं। वाह, नाइस। सबको सब लोडिंग हो गया। वाह, बहुत बढ़िया। चलो मम्मी के पास चलो। ओह नो! यहाँ पर भी दो जानवर है। चलो जल्दी से लोडिंग करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, सबका सब लोडिंग हो गया। चलो जंगल में छोड़ते हैं। ओ नो! ये क्या है? यहाँ पर तो जेसीबी खड़ा हुआ है। ओ नो! ये क्या? और एक जेसीबी। वाह, ओ, ये क्या है? यहाँ पर तो एक पहाड़ भी है। वाह, ये जेसीबी तो पहाड़ खोदने के लिए आया है। चलो खोदते हैं पहाड़। वाह, बहुत बढ़िया। चलो खोड़ो, खोड़ो, और खोड़ो, और खोड़ो, जल्दी से खोड़ो। चलो देखते हैं पहाड़ के पास क्या है। ओह, इतना जल्दी खोदते हैं जेसीबी। वाह, ये क्या है? वो क्या दिख रहा है वहां पर? ओह, यहाँ पर तो मार्बल है। इतनी सारी मार्बल। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, कितनी सारे मार्बल यहाँ पर है। वाह, ये मार्बल तो बेबी के पास जाएगा। चलो। वाह, बहुत बढ़िया। चलो सब मार्बल उठाते हैं। वाह, मार्बल गोली कितनी अच्छी है। ये लो बेबी, तुम्हारा मार्बल गोली। ये लो बेबी, तुम लोग गोली से खेलो। वाह, ओ, जेसीबी, थैंक यू जेसीबी, थैंक यू। ओ, और एक जेसीबी, थैंक यू जेसीबी, थैंक यू। तुमने तो बहुत बढ़िया काम किया।